आज हम बात करने जा रहे हैं एक ऐसे शहर की जो करीब 2000 साल पहले हुआ करता था, जो कि आज पूरी तरीके से नष्ट हो चुका है। पुरातत्व विभाग को एक खुदाई में ये शहर मिला है, जो कि आज हम आपको पूरी तरीके से इसको बताने वाले हैं। तो झारखंड के पश्चिमी सिंहभूम जिले से तकरीबन 85 किलोमीटर दूर मझगांव प्रखंड में एक जगह है बेनी सागर। यहाँ भारतीय पुरातत्व विभाग की खुदाई से निकाले सैकड़ों पुरातत्व अवशेष यहाँ पर मिले हैं। करीब 5वीं शताब्दी से लेकर 7वीं शताब्दी तक आबाद रहे किसी समृद्ध नगर बसा हुआ था, जो कि आज हम पूरी तरीके से बात करते हैं। कैसे ये आबाद हुआ, किसने इसकी खोज की, कैसे ये पूरी तरीके से नष्ट हुआ, तो आज इसी के बारे में आप पूरी तरीके से इसको आज देखने वाले हैं। पश्चिमी सिंहभूम जिला मुख्यालय से करीब 85 किलोमीटर दूर है मझगांव प्रखंड। यहाँ एक जगह है बेनी सागर। यहाँ भारतीय पुरातत्व विभाग खुदाई कर रहा है। इनकी खुदाई में सैकड़ों पुरातत्व अवशेष मिले हैं। इन अवशेषों के बारे में कहा जा रहा है कि ये 5वीं शताब्दी से लेकर 7वीं शताब्दी तक के हैं। इस दौरान यहाँ एक समृद्ध नगरीय सभ्यता आबाद रहती थी। पुरातत्व यहाँ से मिली मूर्तियां, वास्तुशिल्प टुकड़ों, पाषाण आकृतियों पर लगातार शोध और अध्ययन कर रहे हैं। यहाँ कौतूहल पैदा करने की कई चीजें मिली हैं, जिनका रहस्य शायद आने वाले वर्षों में खुल सके। भारतीय पुरातत्व विभाग ने बेनी सागर को देश के 100वें सबसे प्रमुख पुरातत्व स्मारकों में शामिल किया है। सबसे पहले अंग्रेजी सेना के कर्नल टेकेन की निगाह 1840 में इस स्थान पर पड़ी। इसके बाद 1875 में एक अंग्रेज इतिहासकार जेडी बैगनर ने बेनी सागर का दौरा किया और उसने यहाँ कुछ मूर्तियां पाई। इन मूर्तियों के आधार पर उन्होंने इस जगह की तकरीबन 7वीं शताब्दी बताई। केसी नामक इतिहास ने भी बेनी सागर के पुरातत्व अवशेष के बारे में 1956 में एक पेपर प्रकाशित किया था। वर्ष 2003 में भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण विभाग ने यहाँ पहली बार खुदाई की। इस जगह का बेनी सागर होने की वजह से 300 गुणा 340 मीटर आकार का विशाल तालाब है। इसके बारे में स्थानीय इलाकों में किवंती प्रचलित है कि इसका निर्माण बेनी या बेनू नाम के राजा ने करवाया था। पुरातत्व विभाग द्वारा इस तालाब के दक्षिणी पूर्व और पूर्वी तटबंध की ओर की गई खुदाई में 2 पंचायत मंदिर परिसर, सूर्य भैरव, लकुनिशिया, अग्नि, कुबेर आदि की छवियों सहित कई मूर्तिकला अवशेष प्रकाश में आए हैं। इनके अलावा साइट के एक पत्थर की मुहर भी मिली है। इस मुहर शिलालेख में चतुर्विद्या, इसका अर्थ है प्रियंगु नाम के एक व्यक्ति था जो 4 वेदों में पारंगत था। शिलालेख की लिपि ब्राह्मी है और भाषा संस्कृत है। कुछ विद्वानों का कहना है कि बेनी सागर से बरामद मुहर से पता लगता है कि यह शिक्षा का केंद्र था, जहां 4 वेदों की शिक्षा दी जाती थी। काम और मैथुन दृश्यों वाले पाषाणों के आधार पर यह अनुमान लगाया जाता है कि उन दिनों काम शिक्षा समाज के लिए वर्जित विषय नहीं था। इतिहासकारों का कहना है कि बेनी सागर तंत्रवाद और शैव पंथ के प्रभाव वाला क्षेत्र रहा होगा। भारतीय पुरातत्व विभाग की वेबसाइट के अनुसार पुरालेख की दृष्टि से इसे 5वीं शताब्दी का माना जा सकता है। अब तक की खोजों के आधार पर यह कहा जाता है कि ये जगह 5वीं शताब्दी से 7वीं शताब्दी तक थी। बेनी सागर उड़ीसा के मयूरभंज जिले से सीमा के पास स्थित है। मयूरभंज के एपी कॉलेज प्रोफेसर अजय रावत का कहना है कि उड़ीसा से सटे क्षेत्र में कई राजाओं ने कई दशकों तक शासन किया। बेनी सागर में खुदाई और मिले अवशेष से इसकी पुष्टि होती है कि यह उड़ीसा के राजा के साम्राज्य के अधीन रहा होगा। यह मंदिर वास्तुकला की तुलना उड़ीसा के रेखा देउला प्रकार के प्रचलित वास्तुकला से भी किया जा सकता है। वर्ष 2009, 2010 और 2020 में यहाँ हुई वैज्ञानिक खुदाई के दौरान अग्नि, गणेश
महिषासुर मर्दिनी, सूर्य, ब्रह्मा, भैरव, लकुलिशा, यमुना, शिवलिंग के अलावा काम दृश्यों को दिखाने वाले पाषाण फलक मिले। इसके अलावा मंदिर स्थापित कई खंड यथा द्वारा शाखाएं एवं सिरदल आदि प्राप्त हुए। इन साक्ष्यों को बेनीसागर में बने एक म्यूजियम में संग्रहित कर रखा गया है। इस म्यूजियम में से कुछ दूरी पर पुरानी सभ्यता से जुड़ी इमारतों के कुछ अवशेष भी मौजूद हैं। इनकी बनावट को देखकर ऐसा प्रतीत होता है कि पुराने समय का स्नान गृह हो। इसके अलावा यहाँ 50 एकड़ क्षेत्र में फैले मंदिर परिसर के अवशेष भी मिले हैं। मंदिर के पास ही एक विशाल पाषाण है। इसका पत्थर से मारने से घंटी की आवाज आती है। पुरातत्व स्तर की सुरक्षा लगे गार्ड बताते हैं कि इसकी आवाज रात में 1 किलोमीटर तक की सुनाई देती है। विशाल तालाब को सौंदर्य इस स्थल का सबसे विशेष आकर्षण है। ग्रामीण बताते हैं कि यह तालाब कभी सूखा नहीं, जबकि क्षेत्र के अन्य तालाब गर्मियों में अक्सर सूख जाया करते हैं। विशाल तालाब के मध्य में मंदिर है। प्रशासन की ओर से तालाब के चारों तरफ पर्यटकों की सुविधा के लिए व्यू पॉइंट बनाया जा रहा है, जहां बैठकर पर्यटक प्रकृति के सौंदर्य का लुत्फ प्राप्त कर सकते हैं। भारत सरकार की योजना के ही पूरे देश में जिन स्थलों पर पुरातत्व स्मारक के तौर पर चिन्हित किया गए हैं, वहां ऑडियो विजुअल सेंटर, वाईफाई, ऑडियो प्रणाली, आवश्यक पर्यटन सुविधाएं प्रदान की जाएंगी। तो कुछ इस तरीके से इसका इतिहास हमारे सामने निकल कर आता है, जो कि बेनीसागर में स्थित है। जय हिंद, जय भारत।